दोस्तों पैसों के मामले में इस करोड़पति आदमी का मुकाबला यदि भारत के पवन साहू से करा दिया जाए तब इन दोनों में किसके पास सबसे ज्यादा पैसा होगा। चलो देखते हैं। सबसे पहले ये आदमी, इसके पास इतना ज्यादा पैसा है कि ये पैसों को देख देख कर बिल्कुल पागल हो चुका है। कभी ये आदमी पैसों को हवा में उड़ाते हुए डांस करता है तो कभी लोगों को लाखों रुपए ऐसे ही बांट देता है। इसके अलावा इसके घर के चारों तरफ सिर्फ पैसा ही पैसा बिखरा होता है। वहीं पर पवन साहू जो सोशल मीडिया से लाखों करोड़ रुपए कमाते हैं और ये लोगों को हमेशा मोटिवेट करके पैसा कमाने के लिए बोलते रहते हैं और ये अपने आधे से ज्यादा कमाई को गरीबों में ऐसे ही बांट देते हैं। तो यार इनके लिए एक लाइक तो बनता है।